क्या फैसला किया मंद ने नगर के असलियत जानने पर वहां पर न रहने का फैसला किया बीजू अंधेरी नगरी में भाजी और खाजा था। अंधेरी नगरी में भाजी और खाजा दोनों टके सेर पर बिकता था त्रीजो कसाई ने भेड़ किससे मोल ली थी कसाई ने भेड़ गडरिये से मोल ली थी महंत ने गोवर्धन दास को क्या सलाह दी महंत ने गोवर्धन दास को उस नगर में न रहने की सलाह दी जहाँ टका और टका महंत ने गोवर्धन दास को क्या चेतावनी दी महंत ने गोवर्धन दास को चेतावनी दी कि अगर वह उनकी सलाह न मानेगा तो वह एक दिन पछताएगा वीडियो ने आगे पहला अपनी एप्लीकेशन माहिती ले ली प्ले स्टोर में जा

સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન અભ્યાસ સોલ્યુશન અને ગાલા સોલ્યુશન જોવા મળશે આગળ વધારતા પ્રશ્ન બે નિમ્મલિખિત પ્રશ્નો કે પાંચ છ વાક્ય મેં ઉત્તર લખ્યું પેલું ગોવર્ધન દાસ ને ખુશ હોગરી રહેને કા ફેસલા કુ ક્યા ગોવર્ધન દાસ જૈસી બસ અપના પેટ ભરને કી ચિંતા રતી હતી अंधेरी नगरी में टके सेर मिठाई मिलती थी गोर्वन दास को मिठाई खाने का शौक था अंधेरी नगरी में रहकर वह कम पैसों से भी खा सकता था इसलिए उसने अंधेरी नगरी में ही रहने का फैसला किया प्रश्न बे बकरी की मौत के लिए किस किस को अपराधी ठहराया गया राजा ने किसे और क्यों फांसी पर चढ़ाने का फैसला लिया उत्तर बकरी की मौत के लिए कल्लू बनिया दीवार बनाने वाला कारीगर चुने वाला भिश्ती कसाई, गडरिये और कोतवाल को भी अपराधी बनाया गया अंत में राजा ने कोतवाल को फांसी पर चढ़ाने का फैसला किया त्रिजु गोवर्धन दास पर पछताने की बारी क्यों आई गुरु महंत का कहना न मानकर गोवर्धन मास ने अंधेरी नगरी में ही रहने का निर्णय किया था उसने सोचा कि कम खर्च में अधिक मजे के साथ ही वह रह सकता था परंतु जब दुबला पतला होने के कारण वह सिपाहियों के साथ न्याय अन्याय और दोषी और निर्दोषी की परवाह नहीं थी उन्हें तो फांसी पर चढ़ने के लायक व्यक्ति की जरूरत थी उनके द्वार पर पकड़े जाने पर गोवर्धन दास को पछताने की बारी आई प्रश्न चार महंत गोवर्धन दास की बात जान बचाने में सफल तो कैसे हो गए? जब गोवर्धन दास को फांसी पर चढ़ाया जाने वाला था तभी उसके गुरु महंत जी वहां पहुंचे गुरु ने शिष्य के कान में कुछ कहा और फिर गुरु शिष्य फांसी पर चढ़ने के लिए आपस में रुजत करने लगे इससे सिपाही चकित हो गए राजा मंत्री और कोतवाल भी वहां पहुंच गए पूछने पर महंत ने बताया कि उस मुहूर्त में फांसी पर चढ़ने वाला सीधा स्वर्ग जाएगा स्वर्ग के लालच में राजा खुद फांसी पर चढ़ गया इस प्रकार महंत गोवर्धन दास की जान बचाने में सफल हो गया पाठ पांच को अंधेरी नगरी में शीर्षक क्यों दिया गया है कहावत है यथा राजा तथा प्रजा प्रस्तुत एकांकी इस कहावत को पूरी तरह चरितार्थ करता है कि एकांगी में एक दीवार गिरने के अपराध में कईयों पर दोष मढा जाता था पर अपने अपने बचाव में सब सफर हो जाते हैं अंत में कोतवाल दोषी साबित होता है जिसका घटना से कोई संबंध नहीं है राजा उसे फांसी देने का हुक्म देता है कोतवाल की पतली गर्दन फांसी के बड़े पर लायक नहीं है इसलिए मोटे ताजे गोवर्धन दास को पकड़ा जाता है अंत में महंत की चतुराई से राजा स्वयं फांसी पर चढ़ जाता है प्रश्न त्रशय स्पष्ट कीजिए पहलो अंधेरी नगरी में चौपट राजा टके भाजी टके शेर खाजा उत्तर आवश्यक मूर्ख राजा के राज्य में अच्छे बुरे साधारण विशेष उचित अनुचित में कोई अंतर नहीं होता खाजा जैसी महंगी मिठाई भी भाजी के भाव से बेची जाती है न्याय अन्याय में भी कोई फर्क नहीं रखा जाता राज्य में सब जगह अंधेरा ही अंधेरा दिखाई देता है बीजू राजा के जीते और कौन स्वर्ग जा सकता है हमको फांसी में चढ़ाओ जल्दी करो उत्तर राजा को बताया गया है कि फांसी पर चढ़ने की वह बहुत शुभ घड़ी थी उस समय फांसी पर चढ़ने वाला सीधा स्वर्ग जाएगा मूर्ख राजा स्वर्ग के लालच में आ गया बुद्धि विवेक का उसमें घोर अभाव था महंत की चाल में फंसकर वह फांसी पर चढ़ने के लिए तैयार हो गया उसकी मूर्खता ही उसका राज बन गई प्रश्न चार सही शब्द चुनकर वाक्य पूर्ण कीजिए महंत अंधेरी नगरी में क्षण भर रहना चाहता था मंत्री और नौकर लोग यथास्थान पर बैठे थे सवारी घूम धाम से क्यों नहीं निकाले मुझे अपने शिष्य को अंतिम उपदेश देने दो पांचव शुभ घड़ी में जो मरा सीधा स्वर्ग जाएगा प्रश्न पांच निम्नलिखित शब्द समूह के लिए एक शब्द दीजिए पहलू न्याय मांगने वाला जवाब आरिया तक बेचने वाली स्त्री कुंजी चमड़े के खाल का बड़ा थेला मशक भेड़ बकरे चराने वाला જવાબ આવશે ગડરિયા મીઠાઈ બેચને વાલા જવાબ આવશે બી હલવાઈ થેન્ક યુ